الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير الحمد لله وكفى سمع الله لمن دعا ليس وراء الله المنتهى ومن اعتصم بالله النجا والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين مصابيح الدجى ورحمة الله وبركاته على من اتبع الهدى رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين عزيزان احكام کے اندر ہم آج کل جس موضوع پہ بات کر رہے ہیں وہ حج ہے حجۃ الاسلام پچھلے درس میں ہم نے پانچ حج کے پانچ سٹیپس کی بات کی تھی جو کہ منیٰ میں قربانی اور حلق و تقصیر کے بعد واپس حاجیوں کو آنا ہوتا ہے خانہ کعبہ کے پاس مسجد الحرام ہے اور وہاں یہ پانچ سٹیپس پانچ عوامر پانچ مناسک بجا لانے ہوتے ہیں تو پھر اس کے بعد واپس جانا ہوتا ہے منیٰ میں لیکن کبھی ہم نے کہا تھا کہ اختیار ہے پچھلے درس میں یہ بھی کہا کہ اختیار ہے کہ اس واپس آنے کو مؤخر کیا جا سکتا ہے کب تک گیارہویں تاریخ تک تاکہ منیٰ کے سب کام سے فراغت حاصل کر کے حاجی صاحبان پھر کعبہ شریف کے پاس آ کے مسجد الحرام میں آ کے جو بقیہ یہ پانچ اقدام پانچ مناسک بجا لائیں ایسا ہو سکتا ہے لیکن اصل میں برگشت کرنا ہوتا ہے واپس آنا ہوتا ہے یہ پانچ سٹیپس پورا کرنے کے لیے اور پھر واپس جانا ہوتا ہے اسی دن عید کے روز ہی شام کو تو ان میں ہوتا ہے نمبر ایک ساتواں طواف زیارت کرنا ہوتا ہے یا طواف حج جسے کہتے ہیں اسی طرح جس طرح طواف عمرہ کیا جاتا ہے یہ ہم نے پڑھ لیا ہے اور اس طواف کے بعد نماز طواف پھر سائی جس طرح عمرے کے ہوتی ہے اس کے علاوہ دو چیزیں اور وہ اس لیے کہ جو پچیسواں یہ حرام کام ہے اس دوران وہ ہے عورتوں کے ساتھ مباشرت کرنا یا عورتوں کے بارے میں دل میں خیالات آنا تاکہ وہ بھی حلال ہو جائے یعنی یہ تیسرا محلل ہے اور وہ ہے طواف النساء کرنا اور نماز اس کی پڑھنا تو یہ پانچ کام پورے کر کے واپس اسی دن دسویں ہی تاریخ کو عید کے دن ہی شام غروب سے پہلے وہ واپس منیٰ پہنچیں گے کیونکہ منیٰ میں جتنی دیر تک حاجی صاحبان ہیں اتنی دیر تک واجب ہے وقوف کرنا یعنی ٹھہرنا بیتوتا کرنا منیٰ کے اندر کب سے کب تک غروب سے لے کے نصف شب تک منتصف اللیل غروب سے لے کے منتصف اللیل تک یہ واجب ہوتا ہے تو آگے ہم چلتے ہیں اور آج ہم وقوف منیٰ اور رمی جمرات ثلاثہ کی بات کرتے ہیں اور وہی ہے بارہواں اور تیرہواں سٹیپ جب یہ بارہ اور تیرہواں سٹیپ بارہواں اور تیرہواں بھی مکمل ہو جائے ہم کہیں گے کہ حجۃ الاسلام پورا ہو گیا تو لہذا بارہواں سٹیپ بارہ
मनासिकों से नंबर 12, और वो क्या है, वो है वकूफ़ मीना। वकूफ का मतलब है ठहरना, वकूफ़ करना, ठहरना वहाँ, ना वक्फ नहीं, वकूफ़ का मतलब है ठहरना, जिसे हम कहते हैं अंतवाकिफ़ुन, आप ठहरे हुए हैं, अंतकायमुन अंतवाकिफ़ुन, अब यानी ठहरना। और इसके लिए ख़ास लफ्ज़ जो है वकूफ़ के साथ दूसरा, वो है बाइतोता, बाइतोता का मतलब होता है रात का कुछ हिस्सा कहीं गुजारना, हम कहेंगे बाता, वो रात के किसी हिस्से में वहाँ ठहरा, इसके लफ्ज़ फ़ेल बाता, बाता का मसदर जो है वो है बाइतोता, बाइतोता का मतलब होता है वकूफ़ कहाँ, मीना के अंदर। तो ये है 12वां स्टेप। तो इसमें क्या है, वाजिब है, क्या क्या चीज़ वाजिब है, क्या नंबर 1, 11वीं और 12वीं, कभी 11वीं और 12वीं इस तरह लिखते हैं, 11वीं, 11वीं, 12वीं, 12वीं। ज़िलहज की रात, ज़िलहज की रात, 11वीं की रात यानी 10 की शाम, 12वीं की रात यानी 11 की शाम, यानी 11वीं की शब और 12वीं की शब। ग़ुरूब से कब से कब तक, ग़ुरूब से सनसेट से लेके, ग़ुरूब से मुंतसिफुल लाइल यानी निसफ रात तक, निसफ रात तक मीना में बसर की जाए। ये वाजिब है, 11वीं और 12वीं ज़िलहज की रात मीना में बसर करना, वकूफ़ करना, लेकिन क्या पूरी रात, नहीं, बल्कि ग़ुरूब से लेके निसफ रात तक, निसफ रात के बाद आदमी मीना से बाहर जा सकते हैं, लेकिन इन्हें वाजिब नहीं है ठहरना, अगरचे मीना से इस दौरान बाहर जाना जायज़ भी नहीं है, नंबर 1। फिर नंबर 2, इसके साथ 1 और 2, 12वीं को, 11वीं और 12वीं की रात ख़त्म हो गई तो 12वीं तारीख को, 12वीं ज़िलहज को, ज़िलहज्जा, ज़ोहर के बाद, यानी जो ही ज़ोहर हो जाए, अपने माँ ज़ोहर पढ़ेंगे तो उसके बाद, ज़ोहर के बाद कूच किया जाए, निकला जाए, कूच किया जाए, अगर ज़ोहर के साथ ही आदमी न निकल जाए तो उस सूरत में ज़ोहर के बाद असर तक ठहरे रहना, ताखीर करना, वरना, अगर ऐसा नहीं करेंगे तो वरना 13वीं की रात भी, 13वीं की रात भी मीना में ही बसर करनी पड़ेगी, मीना में बसर गुजारनी होगी, बसर करनी होगी। ये दो चीज़ें, और फिर तीसरी चीज़ कि नियत खालिस लाजिम है, नियत खालिस भी वाजिब है। नियत खालिस वाजिब है। चौथी बात, मज़कूरा दिनों में यानी इन दो दिनों में, 11वीं और 12वीं,
या अगर बाद में 13वीं को भी ठहरा तो 13वीं में भी मजकूरा दिनों में भी रात को ठहरना ही है, लेकिन दिनों में भी मीना से बाहर न जाए। मीना, ये मीना के ऊपर वो अलिफ ज़बर, मीना से बाहर न जाए। ठीक है, तो ये वाजिब था। अब मुस्तहब क्या चीज़ है? मुस्तहब है, ये तो वाजिब था, मुस्तहब है। क्या मुस्तहब है? के नंबर एक, के वाजिब, वाजिब और मुस्तहब नमाजों को, नमाजों को मस्जिद खीफ में, वहाँ एक मस्जिद है उसका नाम है मस्जिद खीफ, मस्जिद खीफ में बजा लाएं। और ऐसा करने में, मस्जिद खीफ में नमाज पढ़ने में क्या क्या बात है, इसकी खसूसियात है। इसमें यानी वहाँ नमाज पढ़ने में, इसमें मतलब इस मस्जिद में क्या क्या चीज़ है? नंबर एक, 100 रकात पढ़नी जो है, 100 रकात नमाजें पढ़ना, 100 रकात नमाज, 70 साल की इबादत के बराबर है। नंबर एक, 100 रकात नमाज आप पढ़ेंगे, गोया 70 साल आपने इबादत की, उतने सवाब। नंबर दो, सौ मरतबा सुभान अल्लाह कहने से, सुभान अल्लाह कहेंगे आप 100 मरतबा, तो इसका दर्जा कितना है? 100 मरतबा सुभान अल्लाह कहना एक गुलाम आज़ाद करने के बराबर है, एक गुलाम आज़ाद करने के बराबर है। नंबर दो और नंबर तीन, सौ मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह कहना किसी नफ्स को जिंदा करने के बराबर है, करने के बराबर है। किसी नफ्स को जिंदा करना, उसका मतलब क्या है? उसका मतलब यह है कि अगर आप ना होते तो वो मर जाता, आपकी वजह से वो जिंदा हो गए, उतना सवाब है 100 मरतबा ला इलाहा कहने से। और नंबर चार, 100 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह कहना, अल्हम्दुलिल्लाह कहना, उसका दर्जा कितना है? खराज अराकैन, खराज अराकैन, जब वहाँ बहुत सारे गैर मुस्लिम के रहते थे अराकैन के अंदर, दो अराकों के अंदर, दो अराक, अराकैन यानी दो अराक,
जितने गैर मुस्लिम रहा करते थे और उनसे जजिया वगैरह मिलता था, उसको खराज कहते थे। तो उस उतने को राह खुदा में, राह खुदा में सदका के बराबर, सदका के बराबर। अराकैन का खराज जो है, अराकैन का खराज, उसको अगर राह खुदा में सदका किया जाए उसके बराबर है कि अगर आप 100 मरतबा सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह कहें, एक तस्बीह पढ़ें, अल्हम्दुलिल्लाह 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 अल्हम्दुलिल्लाह, इस तरह से 100 बार अराकीन, अराकैन, अराकीन नहीं बल्कि अराकैन के खराज के बराबर। ये अराकैन क्या होता है? मुमकिन आपके जहन में रही, अराक तो एक ही है तो दो कैसे हो गए? तो आमतौर पर फ़िक़्ह की इस्तिलाह में अराक के दो बड़े शहरों को अराकैन कहते हैं, एक है कूफा और दूसरा है बसरा। कूफे को अराक नंबर एक कहते हैं और बसरा को अराक नंबर दो। इन दो बड़े शहरों, उस ज़माने में ये सूबे हुआ करते थे और अलग अलग गवर्नर हुआ करता था। कूफे का गवर्नर अलग हुआ करता था और बसरे का अलग हुआ करता था, तो इसलिए इन दो सूबों का नाम था अराकान, अराकान यानी दो अराक, क्योंकि बड़े एक अराक में ये दोनों पढ़ते थे। तो इतना, और उसके बाद इन दिनों में, जिन दिनों वकूफ है, कहाँ? मीना में। तो मीना के जिन रातों में मीना में बैतूता किया जाए, उनके दिनों में, जो उनके दिन बाद में सुबह होंगे, तो उनके दिनों में वितरतीब जमरे उला, जमरे उस्ता और जमरे अकबा, तीनों जमरात, तीनों जमरे जो हैं उनको, उनकी रमी करनी होगी। रमी ये जमराते सलासा, और ये कौन से हैं? वकूफ़ के, वकूफ़ मीना, मीना के दिनों में, इस तरह निशान डालते के दिनों में बिल तरतीब, तरतीब में, यानी कि पहले आप करेंगे एक फिर दूसरा फिर नहीं, तरतीब के साथ, बिल तरतीब जमरात, कौन से कौन से? अल उला पहला जमरा, फिर अल उस्ता दूसरा जमरा, और तीसरा बड़ा वाला है अकबा, जमरे अकबा की रमी की जाए, रमी की जाए। अगर आप बारहवीं को, बारहवीं यहाँ लिखा हुआ है, बारहवीं ज़िलहज को जोहर के बाद ही फौरन कूच ना करें, तो तेरहवीं की रात तो वहीं गुजारनी होगी, फिर तेरहवीं के दिन को रमी करके तब जाना होगा मीना से बाहर। अगर कोई रमी की भूले से रह गई, रमी की कज़ा, वो कज़ा करना वाजिब है, भूली हुई रमी, भूली हुई रमी, ये नंबर 13 की बात हो रही है, भूली हुई रमी की कज़ा करना वाजिब है, कज़ा करना वाजिब है। और फिर एक और पॉइंट, और वो ये है कि अगर उज़्र हुआ, यानी कोई शख्स ऐसा हो, उसमें ये उज़्र हो कि वो ख़ुद किसी भी वजह से रमी नहीं कर सकता है, तो लिहाजा उज़्र की सूरत में, अगर उज़्र हुआ तो उज़्र की सूरत में रमी को नयाबतन अंजाम दिया जा सकता है। ठीक है, और आखिरी पॉइंट रमी के सिलसिले में कि रमी में जो तरतीब है,
उला फिर वस्ता फिर अकबा तरतीब वाजिब है। इसका मतलब ये है कि अगर आपने रमी जमरे उला करने के बाद अकबा पर चले गए तो उस्ता रह गई तो वापस आके उस्ता की करनी होगी फिर अकबा की दोबारा करनी होगी, तरतीब को बरकरार रखना होगा, ये वाजिब। पूछना हो कुछ तो पूछिए, क्या चीज है, सब ठीक है। आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अव्वलन व आखिरन व जाहिरन व बातिनन।